How does homeopathy offer a natural and effective solution for cold and cough relief? होम्योपैथी किस तरह से सर्दी या खांसी में इफ़ेक्टिव है वो एक्सप्लेन करने के लिए मुझे थोड़ी सी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। जैसे सर्दी में सिर्फ नाक से पानी बहना या खांसी में सिर्फ खांसी आना और कफ निकलना, यही सिम्टम नहीं होते हैं। उसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें एसोसिएटेड रहती है। जैसे सर्दी हुई है तो मुझे उसके साथ सर दर्द हो रहा है, सर्दी हुई है मुझे भूख नहीं लग रही है, सर्दी हुई उसके बाद मुझे नींद नहीं आ रही है। तो बहुत बार ऐसा हमने देखा है कि आप कोई भी दवाइयाँ लेते हैं तो सर्दी और खांसी के सिम्टम चले जाते हैं, लेकिन बाकी की जो चीज़ें वो परसिस्ट करती है। हमारे प्रैक्टिस में बहुत बार पेशेंट आते हैं कि मैंने सर्दी की दवा ली, 4 दिन सर्दी ठीक हो गया, लेकिन मेरा सर दर्द बढ़ गया है, मुझे रात को अब नींद नहीं आ रही है, पानी की प्यास नहीं लग रही है। सो जो रूटीन डिस्टर्ब रहता है वो भी ये दवा, ये स्वीट पिल्स जो होम्योपैथी के आप लेते हैं, ये नॉट ओनली सिम्टम्स डिक्रीज़ करते हैं, सिम्टम्स प्लस उसके साथ एसोसिएटेड जो भी सिम्टम है वो सारे ठीक हो जाते हैं।